और इधर बिलासपुर रतनपुर में दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। बाइक सवार युवक की मौके पर ही मौत हो गई। तेज रफ्तार कार ने बाइक सवार को टक्कर मार दी। टक्कर के बाद कार पलट गई। कार में फंसे दो युवक बुरी तरह से घायल हो गए हैं। घटना के बाद वहीं पुलिस मौके पर पहुंची हुई है। तो बिलासपुर के रतनपुर में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। तेज रफ्तार कार ने बाइक को टक्कर मारी। टक्कर के बाद कार पलट गई। इस दौरान कार में जो सवार थे वो हादसेग्रस्त हो गए हैं। रतनपुर से दर्दनाक सड़क हादसा आपको बता रहे हैं। कार में फंसे दो युवक बुरी तरह से घायल हो गए। घटना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची।